फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को दबा दें ताकि इसी तरह की और भी वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। लंबे समय से आ रही खांसी आपको कई बार काफी परेशान कर सकती है। खांसी सामान्यतः जुकाम और फ्लू का साइड इफेक्ट होती है, लेकिन ये एलर्जी, अस्थमा, एसिड रिफ्लेक्स, शुष्क हवा और कुछ दवाओं के कारण भी हो सकती है। इसलिए सूखी खांसी में शहद का उपयोग करना खांसी को दबाने का और गले की खराश में राहत पाने का एक प्रभावशाली तरीका है। शहद खांसी में दवाओं से भी ज्यादा फायदा देता है। अदरक म्यूकस को ढीला करने में मदद करती है। अदरक और पिपरमिंट एक साथ मिलाकर आपके गले के पिछले हिस्से में होने वाली उत्तेजना को दबा सकते हैं, जो खांसी का ट्रिगर होती है। इस मिश्रण को ज्यादा असरदार बनाने के लिए इसमें शहद भी मिला सकते हैं। नमक के पानी का प्रयोग गले की खराश में राहत पाने के लिए किया जाता है। ये सूजन कम करने के साथ बलगम को ढीला कर खांसी कम करने में भी मदद कर सकता है। 8 ओंस गर्म पानी में छोटा चम्मच नमक मिलाएं और पूरी तरह घोलें। फिर इससे 15 सेकंड तक गरारे करें। फायदा होगा। मुलेठी की जड़ श्वास तंत्र को राहत पहुंचाती है। साथ ही ये सूजन को कम करने व म्यूकस को ढीला करने में भी मदद करती है। इसे बनाने के लिए 2 बड़ी चम्मच मुलेठी की सूखी जड़ को एक मग में रखें और इस मग में उबलता हुआ पानी डालें। 10-15 मिनट तक भाप लगने दें। दिन में 2 बार इसे लें। श्वसन संबंधी बीमारियों के लिए कुछ देशों में थाइम का उपयोग किया जाता है, जैसे जर्मनी में। थाइम गले की मांसपेशियों को आराम पहुंचाने और सूजन को कम करने में मदद करती है। 1 कप पानी को उबाल कर रखें और उसमें पिसी हुई थाइम मिलाकर 10 मिनट के लिए रख दें। पीने से पहले इसे छान लें। हल्दी एक परंपरागत खांसी की औषधि है, जिसे काफी असरदार कहा गया है। 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी पाउडर मिलाकर लें। सूखी खांसी में आराम के लिए हल्दी पाउडर में 1 चम्मच शहद मिलाकर भी ले सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करें। इसके साथ ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस बेल आइकन को दबा दें ताकि इसी तरह की और वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सके। थैंक यू।